मेरा जानू, मेरा बाबा, और मुझे बेटे, मुझे मेरा बाबा, मेरा बाबू है, मेरा बाबू है, मेरा बेटा है। क्या चाहिए? क्या चाहिए? क्या हुआ? मुझे बेटे, मेरा बाबू, मेरा जानू, कैसे मूवी है? तुम्हें क्या चाहिए? तुम्हें क्या चाहिए? क्या चाहिए? है? रोटी? चीनी चाहिए? चीनी चाहिए? आटा? आटा आटा चाहिए? अच्छा, आटा खत्म हो गया ना मार्केट में? आटा खत्म हो गया है मार्केट में, चीनी भी खत्म हो गई है, तो तुमको तुम्हारी कोई कीमत नहीं मिलेगी बेटे। आ जाओ, हाँ तुमसे बातें कर रहे, आ जाओ। हाँ क्या हुआ? मेरा जानू है, मेरा बेटा है, तो मूवी बनवाने का कितना शौक है तेरे को, है? बस काट दो। नहीं बनाना, नहीं बनाना। हाँ, मैं को आता है यहाँ पहले। हाँ नहीं बनाने ना।